saw Karate from Vishu, Varun Dhawan and Jacqueline and John have rocked it, nailed it and killed it. It's the new Chartbuster of the season. It's the party anthem of the year. I totally agree with that. Outstanding film, outstanding performance. एक फिल्म जो हिंदुस्तान के लिए बहुत जरूरी है. मुझे समझ में नहीं आया कि हमारे CBFC मेंबर्स को क्या हो गया था. कितने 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 पीछे रह गए वो. ये मुल्क के इंटरेस्ट में बनी है फिल्म और ये हिंदुस्तान के नौजवानों के लिए एक वेकअप कॉल है. इट्स अ सोशली रिस्पॉन्सिबल एंड अ मोस्ट रेलिवेंट फिल्म. आउटस्टैंडिंग. शायद डायरेक्टर आलिया, करीना, everyone outstanding. Ali, aap kya kehna chahengi? I'm very happy, thank you. Pooja, Pooja, Pooja. This is Ali Abad's best performance till date, and I think that anybody who wanted to ban this movie should get their head examined, because this is a film that's going to make you angry. This is not a movie that's going to make you want to go out and do drugs. This is the movie that's going to make you really question if you've even smoked a joint or even if you thought about drugs. It's going to make you question your own ideology. Yeah, so, here's to Ulta Punjab and here's to the whole crew. This is my sister's best performance to date. Chai, I love you. What do you want to say? Sex Board has so much problem. No, it is a powerful film, but I really think that we need an education in cinema for people who are certifying or censoring cinema. It's time that happened, because otherwise we're not going to kind of, this is really good, good. It's a good film and people will like it. I thought it was a very, very outstanding film. I think both Shahid and Alia have done it. Unbelievable job. I think Alia's performance is absolutely incredible in the film. I really think it's a beautiful film. And what do you think about the censor board? They created so much issues. So what do you think? I think in the end it's been released, and it's been released on Friday as it was supposed to. So I think that's great. And I think the director is obviously very, very passionate about the subject he's chosen. And I think he's really done justice to it. And I think it's a beautiful film, and they've really done a good job. But the last question, film leaked, what do you want to say about it? I think that's a big tragedy, because this is an incredible amount of work which has gone into the film, and when you see the film hopefully in the cinema, you're going to appreciate the amount of work that's gone into it. So the only thing that I would say and urge people is to please do not watch it via piracy or online. Please go to the cinema, buy a ticket and see. Thank you so much. सबसे पहले जानना चाहेंगे कि पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने भी इसे क्लियर कर दिया. बॉम्बे हाई कोर्ट में कितनी खुशी हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट से भी क्लियर है, सारी जगह से क्लियर हो गई है. थैंक गॉड सर, सब अब पिक्चर देख पाएंगे. जो फैंस हैं मेरे, स्पेशली पहली हिंदी फिल्म है, तो थोड़ा मैं वरिड था कि अगर नहीं आएगी तो मेरे फैंस नाराज हो जाएंगे, तो अभी देख लेंगे सारे. अच्छा, एक और सवाल, फिल्म लीक हो गई है दो दिन पहले रिलीज होने के, उससे नहीं कोई फर्क नहीं पड़ेगा. जो प्यार करते हैं सिनेमा को वो देखेंगे. फैंस को क्या कहना चाहेंगे आप इसमें? मैं अपने फैंस को जरूर कहना चाहूंगा कि प्लीज आप तो जरूर देख कर जाएं सिनेमा में, बाकी को टेंशन. थैंक यू गाइस. इरफान खान ने कहा है कि जो फिल्में जानबूझ के लीक कराई जाती है, हम उनके खिलाफ एक्शन लेना चाहते हैं, लेकिन पूरी इंडस्ट्री साथ में नहीं आती है. आप क्या कहना चाहेंगे? भाजी, मैं इंडस्ट्री में नया हूँ, मुझे तो अभी ज्यादा लोग जानते नहीं है, लेकिन मुझे कोई भी कहीं भी बुलाएगा मैं पहुंच जाऊंगा. थैंक यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू. तो अब आप भी इस फिल्म को देखने में क्या कहना चाहेंगे? मतलब आई थिंक नहीं होना चाहिए था ऐसा. द सेंसर बोर्ड शुड बी अ सर्टिफिकेशन बोर्ड, नॉट अ सेंसर बोर्ड. एंड इट्स रियली सैड दैट इन 2016 वी आर स्टिल स्ट्रगलिंग टू लेट आर्टिस्ट्स फ्रीली क्रिएट व्हाट दे वांट टू क्रिएट. और हम मतलब डाउनलोड मत कीजिए. पायरेसी इज लाइक रिडिक्यूलस. इट्स थेफ्ट. एंड यू नो वी स्पेंड सो लॉन्ग, सो मच, देयर इज सो मच स्वेट, हार्ड वर्क, लव एंड
so much passion that goes into making a film. So please, aap log download karke mat dekhiye. It's quite simple. Literally, it's like stealing. Aditi Irfan Khan ne aaj kaha hai ki kuch aise log hain jo jaanboojh ke filmein leak karate hain. Hum industry wale samne saath mein nahi aate. Agar hum saath mein aaye to aise logon ke saath mein action lenge. आप मुझे उनका जो उन्होंने कहा है उसके बारे में पता नहीं क्योंकि मैंने पढ़ा नहीं है. बट आई वुड से कि हम वी आर वन इंडस्ट्री और हमें एक्चुअली साथ रहना चाहिए. हम कंपटीशन में घुस जाते हैं कि वो क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, आई डोंट वांट टू सपोर्ट देम, आई डोंट वांट, हम अपना करते रहते हैं. बट एज एन इंडस्ट्री वी आर आर्टिस्ट्स फर्स्ट. बिजनेस इज एक्चुअली शुड बी सेकेंडरी टू अस एज आर्टिस्ट, एज एक्टर्स, एज डायरेक्टर्स. बिजनेस एक्चुअली इज समथिंग एल्स. सो आई थिंक एज आर्टिस्ट हम लोग को साथ आके एक वी शुड बी स्ट्रॉन्ग टुगेदर सो दैट ये सब पीपल डोंट बुली अस लाइक दिस. दिस इज आई मीन इट्स इट्स रियली शुडन्ट हैपन. आई थैंक यू. हाँ संतोष है, रिलीफ है, खुशी तो अब तब होगी जब ऑडियंस पिक्चर देखे और पसंद आए उन्हें. अच्छा एक और सवाल की फिल्म लीक हो गई है दो दिन पहले रिलीज होने के, तो इस पे आपकी क्या प्रतिक्रिया? आप लोगों ने इतनी मेहनत से फिल्म बनाई है और फिल्म टॉरेंट पे लीक कर दी गई है, क्या आपको लगता है सेंसर बोर्ड इसमें इन्वॉल्व है? बड़े दुख की बात है कि पिक्चर लीक हो गई है. अब इसके बारे में तो कहना गलत होगा कि क्या कहाँ से लीक हुई है, किसने किया है, ये हमें पता नहीं है. ये बाकायदा इन्वेस्टिगेशन होगा तब पता चलेगा. तब जो कॉपी लीक हुई उसमें सेंसर लिखा. हाँ लेकिन अभी कहना बहुत जल्दी है, अभी मैं कुछ कह नहीं सकता. अभिषेक आज ही इरफान खान ने कहा है कि कुछ ऐसे लोग जो फिल्में जानबूझ के लीक कराते हैं, हम पूरी इंडस्ट्री साथ नहीं आती, हम सबको साथ में ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन लेते हैं. आप सहमत हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? जी देखिए, जहाँ तक ये वाक़यात है जो ये अभी हुआ है, जिसके बारे में जब तक पूरी जांच नहीं हो जाती कुछ भी कहना मेरे लिए सही नहीं होगा. थैंक यू सो मच. सबसे पहले पूछना चाहेंगे अर्जित की कितने खुश हैं आप कि इतनी कंट्रोवर्सी के बाद फाइनली फिल्म रिलीज हो रही है और आज आप लोग देख रहे हैं? नहीं, बहुत खुश हूँ. एक्चुअली क्या होता है कि कहीं पे अगर क्रिएटिव फ्रीडम ना मिले ना तो एक इंसान एक ढंग की फिल्म नहीं बना पाता है, बड़ी मुश्किल हो जाती है. जैसे अभी भी हम लोग इतना अजीब लगता है, हम लोग शूट करते वक्त सोचते नहीं यार ये नहीं कह सकते, यार नहीं ये नहीं कह सकते, नहीं नहीं ये नहीं कह सकते. तो आई थिंक कहीं पे एक फिल्म को फिल्म के हिसाब से देखना चाहिए और वो फ्रीडम देना चाहिए यार एक डायरेक्टर. फिल्म लीक हो गई दो दिन पहले, वो मतलब बड़ी बुरी बात है, वो बेहद ही बहुत ही इंडस्ट्री खिलाफ लड़ रही है और उसके ऊपर ये लीक होना मतलब इंडस्ट्री क्या कर सकती है? इंडस्ट्री एक ट्वीट कर सकती है, कुछ कह सकती है, एडवाइस कर सकती है, इससे ज़्यादा क्या करेगी? मेरे ख्याल से कहीं पे लॉ को बीच में आना चाहिए और कानून आना चाहिए, पुलिस और गवर्नमेंट आना चाहिए, तब जाके कुछ होगा. लेकिन मज़े की बात यह है कि जो कॉपी लीक हुई उस पर सेंसर लिखा हुआ है, सेंसर बोर्ड से ही लीक हुई है कॉपी. अब क्या बताऊँ मैं. असल में आज ही इरफान खान ने कहा है कि कुछ ऐसे लोग जो जानबूझ के फिल्में लीक कराते हैं, हम सभी को ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए, इंडस्ट्री साथ में नहीं आती. जैसे मैंने कहा ना आपको कि इंडस्ट्री सिर्फ एडवाइस दे सकती, कह सकती है. लोगों को पकड़ना, गिरफ्तार करना, उन पर कार्रवाई करना, ये इंडस्ट्री या फिल्म या डायरेक्टर उनका काम नहीं है, प्रोड्यूसर्स का काम नहीं है, ये कानून का काम है. आई थिंक उनको करना चाहिए. थैंक यू सो मच. थैंक यू. फाइनली उड़ता पंजाब रिलीज़ हो रहे हैं, कितने रिलीव्ड हैं आप लोग इंडस्ट्री में होने के नाते? पूछना चाहूँगा. बहुत ही रिलीव्ड है. इनफैक्ट हम शुक्रगुजार हैं इन प्रोड्यूसर्स के कि उन्होंने ये मसला कोर्ट तक लेकर लड़ा, क्योंकि ये हम सबके लिए एक विक्ट्री था, हम सबके लिए जीत थी कि फिल्म मेकर्स को अपनी फिल्म अपने तरह से ऑडियंस के सामने पेश करने का मौका मिला. ऑडियंस हमारे जहन में ऑडियंस काफ़ी समझदार है और अगर आप उनको बता दें कि भाई इस फिल्म में लैंग्वेज थोड़ा स्ट्रॉन्ग है या फिर वायलेंस है या जो भी है, आई थिंक ऑडियंस को खुद ये डिसीजन लेना कि हम देखना चाह रहे हैं, वो उन पे छोड़ देना चाहिए. तो सर्टिफिकेशन मेरे हिसाब से मच्योर चीज़ होती है बल्कि सेंसरशिप के. आमिर खान लुधियाना में थे, उन्होंने पहले भी ट्वीट किया था और आज भी कहा है कि जो लीक हुआ है बहुत गलत हुआ है और वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को बहुत सपोर्ट करते हैं, जो कुछ हो रहा है वो गलत है. जी जी, ये बहुत बहुत दुख की बात है और हमें पता है कि हर फिल्म में ये प्रॉब्लम्स होते हैं पायरेसी के और बहुत वक्त से हम सब कोशिश कर रहे हैं इसको फाइट करने की. पर ऑडियंसेस को भी समझना चाहिए, लोगों ने एक डेढ़ साल लगाए हैं फिल्म बनाने में, पता नहीं कितने साल लगे लिखने में फिर बनाने में, वक्त लगा के प्यार से लोग काम करते हैं और इस फिल्म को तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हुए, ये सेंसरशिप का बैटल उन्होंने लड़ा और जीता. तो इस हम सोचते हैं कि बहुत
ऑडियंस को अब यू नो इस फिल्म को सपोर्ट करना चाहिए, आकर फिल्म को थिएटर्स में देखनी चाहिए और पायरेट ना करें, ये इसी से आपको बेहतर फिल्म्स मिलती हैं अगर आप थिएटर में आके देखें। इंडस्ट्रीज में क्या अहम रोल निभाएगी, मतलब इस पायरेसी को बंद करने के लिए इंडस्ट्री से क्या सपोर्ट मिलेगा? पहले भी एक्चुअली पायरेसी इज़ अ क्राइम और हम लीगल तौर पे ही फाइट कर सकते हैं और पहले भी हुआ है कि इंडस्ट्री की एक संगठन ने पुलिस के पास जाकर पूछा कि क्या कर सकते हैं हम, क्योंकि बहुत ही फैला हुआ है और इंडिविजुअल प्रोड्यूसर्स को लड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। हम हाल ही में हमने भी पुलिस के पास जाकर एक कंप्लेंट दिया था किसी और फिल्म के बारे में, तो बहुत मुश्किल होती है। ये एक प्रॉब्लम है जो जो जुडिशरी, क्योंकि सज़ा मिलनी चाहिए जब पायरेट्स पकड़े जाते हैं, वो भी नहीं होता है, तो इस हिसाब से एक्चुअली बहुत बड़ा मसला है। हमको इंडस्ट्री को पुलिस और जुडिशरी की सपोर्ट की ज़रूरत है। थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच।